scholarships funded by Meta. Merit scholarships based on CUET score or class 12 board marks. Apply by 25th September. Visit upes.ac.in. UPES, University of Tomorrow. Now ranked 65th university in India as per NIRF 2022. जब देखो भाई वाह शुक्ला जी, बात बात पर प्रमोशन की बात करते हो, पर बिजनेस के प्रमोशन की बात आई तो गायब। रेड एफएम के 100 डेज फेस्टिवल ऑफर के बारे में आजा सर जी, चलो आप आगे चलो, मैं वीडियो बनाऊंगा आपका। चूल्हा पे हाँ चलो। हो मैं डर गई। चलो वीडियो बनाओ। 1 मिनट। वीडियो देखा है मैंने। हाँ ये क्या था?